नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब। आज हम बात करेंगे बजाज का फ्रीडम सीएनजी बाइक है। तो इस बाइक में कस्टमर ने क्या कंप्लेंट किया है। कस्टमर बोला है जैसे ही हम बाइक को चलाते हैं तो हल्का सा कोई ब्रेकर आता है या कोई खड्डे वाली जगह आती है रोड पे, तो उस समय आगे से कट कट की आवाज़ आती है। तो ये इस बाइक में आ रही थी कट कट की आवाज़। ज़्यादातर बाइकों में कट कट की आवाज़ आती है। तो आप देखेंगे नीचे एक बाइक में ब्रेक का भी होता है और ब्रेक में एक कैलीपर भी होता है जिसमें डिस्क लगते हैं, ठीक है। तो डिस्क पैड से भी आवाज़ आती है कट कट की, वो भी आपको खोल बताएंगे। दूसरा नंबर जो हैंडल आप देख पा रहे हैं ऊपर की तरफ, हैंडल पे भी एक बोल्ट लगता है जो कि एडजस्टर, उसको टाइट किया जाता है, लूज हो जाता है, उसकी वजह से भी आवाज़ हैंडल की कट कट की आती है। तो सबसे पहले हम ब्रेक का आपको बताएंगे। हैंडल तो नॉर्मल सा टाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो ब्रेक कैलिपर खोलेंगे, उसके बाद इसके अंदर क्या सेट करना होता है जिसकी वजह से बाइक में कट कट की आवाज़, हल्की सी कट कट की आती है। ऐसा फील होता है जैसे कुछ खुला हुआ हो पार्ट इसके अंदर, ठीक है। तो कस्टमर ने ये बोला था, तो हमने सोचा कि आपकी बाइक में भी ये प्रॉब्लम आ रही हो तो शायद ऐसी प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं अपने आप भी या किसी मैकेनिक को दिखा के, ठीक है। तो करना क्या है, सबसे पहले कैलीपर को खोलना है। कैलीपर खोलने के बाद उसके अंदर डिस्क पैड होता है, डिस्क पैड को भी बाहर निकालना होगा। और डिस्क पैड के अंदर आप देखोगे अंदर एक प्लेट होता है जो पत्ती बोलते हैं जिसको हम, वो स्प्रिंग पैड नाम होता है वैसे उसका, बट वो वाली पत्ती को हम निकालेंगे बाहर और आपको दिखाएंगे उसमें करना क्या है। तो ये डिस्क पैड के नीचे वाली हिस्से में पत्ती लगती है, वो लूज हो जाती है जिसकी वजह से कट कट का ये डिस्क पैड है वो उसमें टकराता है। जो रॉड लगी हुई है 5 नंबर एलन की वाली, उसमें टकराने की वजह से वो कट कट की आवाज़ आने लग जाती है। तो दोस्तों हम आपको खोल के दिखा रहे हैं कि डिस्क पैड को बाहर निकाल लिया। इस तरीके से आप आसानी से खोल सकते हैं, अपने आप भी खोल सकते हैं या किसी मैकेनिक से भी खुलवा सकते हैं। तो ये वाली जो आप प्लेट देख पा रहे हैं इसको हम बाहर निकालते हैं। ये वाली प्लेट दबाव बना के रखती है, इसको स्प्रिंग पैड बोलते हैं, ठीक है। स्प्रिंग पैड बोलते हैं। ये डिस्क पैड के ऊपर दबाव बना के रखती है ताकि डिस्क पैड लूज ना हो। अगर ये हल्का सा भी पिले आ जाती है इसके अंदर तो वो डिस्क पैड आवाज़ करने लग जाते हैं। तो दोस्तों इसको हमने थोड़ा तान बड़ा कर दिया हल्के साइड साइड से, दोनों तरफ से बड़ा करने के बाद ये वाला जो हिस्सा है अब इसको हम फिट कर देंगे और इस पूरी बाइक को फिट कर देंगे। उसके बाद चला के भी देखेंगे कि आवाज़ इसके अंदर आ रही है नहीं आ रही है। तो ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और ऐसी अगर आपकी बाइक में कोई दिक्कत आती है, इसके अंदर जो रॉड लगता है उसमें टिक टिक की आवाज़ करने लग जाता है जिसकी वजह से ये आवाज़ बन जाती है। दोस्तों आपकी बाइक में अगर आगे से हैंडल साइड से कोई आवाज़ आ रही है टक टक कट कट की, तो आप हैंडल के जो बोल्ट है वो भी चेक कर लें कोई लूज तो नहीं है। शॉकर के बोल्ट है वो भी चेक कर लें लूज तो नहीं है। दूसरा नंबर जो मैंने बताया जो डिस्क पैड के अंदर जो एक प्लेट होती है वो भी आप चेक कर लें ये लूज तो नहीं है। इसकी वजह से भी बाइक में आवाज़ की ज़्यादा शिकायत आ रही थी। तो ये हल्का सा कोई घबराने वाली बात नहीं है, हल्का सा हम इसको थोड़ा बड़ा करते हैं साइज़ को तो वो वाली प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है दोस्त। तो दोस्तों ऐसी कोई अगर दिक्कत आपको और भी दिक्कत लगती है तो आप मेरे से कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब मैं 100% दे दूंगा उस कमेंट के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो को आप लास्ट तक देखा बहुत बहुत धन्यवाद। और आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा ताकि कोई भी आप मैं वीडियो बनाता हूं तो आपको मिल जाए टाइम से। तो दोस्तों करना क्या है आपको कि चैनल को सब्सक्राइब करना है बस। तो वीडियो बने रहने के लिए धन्यवाद।